Yes, a very good morning to all of you. So let us start with the revision of the last chapter of the syllabus, polynomials. One today for this chapter, and then we will start with the mixed MCQs from all the syllabus, right? Hope so. We will start it on day after tomorrow. Chaliye. So polynomials, first of all, we have done the definition that an expression of the form a n x raised to power n, a n minus 1, x raised to power n minus 1, so on up to a naught, x raised to power 0, is called polynomial of degree n. Maximum power of the variable involved in the polynomial is known as degree of the polynomial. जो maximum power होती है variable की किसी polynomial में, उसको हम polynomial की degree बोलते हैं. That is called the degree of the polynomial. Now these an, an minus 1, so on up to a naught, these are the coefficients of the variable. They can take any real value. ये जो coefficients हम ले रहे हैं a naught, a 1 वगैरह की value, ये कोई भी real number हो सकता है. And we are saying that its degree is n. Maximum power of the variable that is involved in the polynomial, that is called degree. We have defined degree also. Degree is the maximum power of the variable which is involved in the polynomial. And one thing you have to remember that we are defining degree from this term. इस टर्म से हम डिग्री डिफाइन कर रहे हैं जहां पे मैक्सिमम पावर है. द टर्म फ्रॉम वेयर वी आर डिफाइनिंग द डिग्री, इट्स कोफिशिएंट शुड बी नॉन जीरो. जहां से आपने डिग्री डिफाइन की है उसका कोफिशिएंट हमेशा नॉन जीरो होना चाहिए. बिकॉज इफ इट्स कोफिशिएंट बिकम जीरो, डिग्री विल नो लॉन्गर बी एन. डिग्री इसकी जो है वो एन में ही रहेगी, एन माइनस वन हो जाएगी. तो सबसे पहले हमने पॉलिनोमियल, कोई भी आप पॉलिनोमियल का एग्जांपल ले लो. सपोज आई एम टेकिंग एक्स क्यूब प्लस टू एक्स प्लस फाइव, थ्री एक्स प्लस फाइव. दीज ऑल आर द एग्जांपल, दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ पॉलिनोमियल, राइट? सो व्हेन टू जज द पॉलिनोमियल, टू थ्री थिंग्स यू विल कीप इन माइंड. पहली बात, पॉलिनोमियल में व्हेन एवर टू जज एन एक्सप्रेशन टू बी पॉलिनोमियल, यू सी दैट द वेरिएबल शुड सिट इन द न्यूमिरेटर. वेरिएबल कभी डिनोमिनेटर में नहीं होगा. अगर है तो हम पहले उसको न्यूमिरेटर में लेके आएंगे, देन वी विल टॉक अबाउट वेदर इट इज पॉलिनोमियल और नॉट. यू नो, वट एवर द पावर्स ऑफ एक्स आर देयर इन द होल एक्सप्रेशन, वी हैव डन इट अर्लियर, इट शुड बी अ होल नंबर, राइट? इट शुड नॉट बी अ नेगेटिव इंटीजर, इट शुड बी अ होल नंबर. नेगेटिव या फ्रैक्शनल नंबर नहीं होना चाहिए. अब जब हम इसके बारे में बात करें तो आई टोल्ड यू व्हेनेवर टू जज एन एक्सप्रेशन फॉर टू बी अ पॉलिनोमियल, यू हैव टू सी दैट वेदर द वेरिएबल इज इन द न्यूमिरेटर और नॉट. यहाँ पे वेरिएबल जो है वो डिनोमिनेटर में, आप इसको ऊपर लेके जाओगे, इट विल बिकम एक्स रेज टू पावर माइनस थ्री प्लस टू. सो दिस इज नॉट ए पॉलिनोमियल. सो टू जज, क्योंकि इसकी पावर जो है वो नेगेटिव इंटीजर आ गई, हमें चाहिए होता है होल नंबर. सो टू जज एन एक्सप्रेशन टू बी अ पॉलिनोमियल और नॉट, you have to see that whether the you can say variable is in numerator or denominator, variable is in the numerator or not. Some of the students, they are thinking on this line that for an expression to be polynomial, variable ki power agar positive, agar negative hai to wo jo hai kabhi polynomial nahi hoga. Abhi batate hain. Suppose we are having 1 by x raised to power minus 4 plus 5. Students, they take it like a negative power is there, so it will not be a polynomial. I told you whatever expression is there, for that expression to to judge that expression to be a polynomial, we have to take the variable in the numerator. आप इसको जब numerator में लेके जाओगे, it will become x raised to power 4 plus 5, and this is a polynomial. You see that every polynomial, जितनी भी मैंने polynomial लिखी, वो सारी algebraic expression है. We did the chapter algebraic expression in the previous classes, and we know that algebraic expression is a combination of the variables and constant, and they are mingled by arithmetic sign, plus minus multiply divide, कुछ भी हो सकता है. It is the combination of variables and constant. जब जिसमें variable और constant सारे जो हैं, वो arithmetic sign के साथ associated होते हैं, उससे the expression so formed is called algebraic expression. Now all the polynomials, they are algebraic expression, they can be treated as algebraic expression.
But contrary, all the algebraic expression can't be treated as polynomial. For example, this is an algebraic expression, this one. This is an algebraic expression, but this is not a polynomial. Anything, any question can be framed like this. So, aapne concept yaad rakhna hai. Every polynomial, every algebraic expression, every polynomial can be treated as algebraic expression, but an algebraic expression need not to be a polynomial. Okay? Then we discuss degree of the polynomial. It is the maximum power of the variable. Degree of the polynomial is the maximum power of the variable involved in the polynomial. And we did it in the two variables also. Ki jab hume two variable wale kisi polynomial ki degree ko define karna hota hai. But we did, we have added these powers. Humne in powers ko add kiya tha. 2 plus 5 is 7. 1 plus 3 is 4. 7 is the maximum power. So degree of the polynomial is 7. Haan ji Keshav, any problem? So when there are two variables, you have to add the powers to get the degree of the polynomial. Sometimes when you are judging the degree of the polynomial, the expression is like this also. In that case, don't get it wrong that the maximum power is 7, so the degree will be 7. Aise nahi isko lena. आप क्या करोगे, पहले y स्क्वायर के साथ सारे टर्म्स को डिवाइड करोगे. तो पहली टर्म के साथ डिवाइड होके y आ गया, दूसरे के साथ 1 एंड इसके साथ 5. यानी कि जो डिग्री आपको 7 लग रही थी, इन एक्चुअल में दैट डिग्री इज 5. सो डिग्री ऑफ द पॉलीनोमियल इज 5, राइट? सो देन वी डिस्कस द डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉलीनोमियल्स. द कांस्टेंट पॉलीनोमियल, which doesn't involve any variable in it. Jitne bhi constant hain, they can be regarded as constant polynomial. For example, I am taking 2. This is a constant polynomial because the variable is not involved in it. If I am taking 5, this 2 is a constant polynomial. 6, 7, all are the constant polynomial. And whenever we are defining the degree of the constant polynomial, we need a variable. Hamari jo degree hai, wo hamesha variable se define hoti hai. तो कांस्टेंट पॉलीनोमियल की डिग्री को डिफाइन करने के लिए हमें इसमें कांस्टेंट को इन्वॉल्व करना है, x raised to power 0. Because according to laws of exponent, x raised to power 0 is nothing but 1. तो हम इसको x raised to power 0 जो है वो लगा सकते हैं. What is the degree of the zero constant polynomial? 0. Degree of the constant polynomial is 0. So now I am taking 0 polynomial. अब आपके माइंड में एक बात आ सकती है कि जब मैंने कांस्टेंट पॉलीनोमियल डिस्कस ही कर ली, तो जीरो भी तो कांस्टेंट है. जीरो को हमने कांस्टेंट पॉलीनोमियल की कैटेगरी में क्यों नहीं रखा? व्हाई वी आर डिस्कसिंग द डिग्री ऑफ जीरो सेपरेटली? अदरवाइज जीरो इज अ कांस्टेंट पॉलीनोमियल. जीरो भी एक कांस्टेंट है, उसमें कोई वेरिएबल नहीं है. देन व्हाई वी आर शिफ्टिंग दिस, व्हाई वी आर डिस्कसिंग दिस जीरो पॉलीनोमियल एज सेपरेट पॉलीनोमियल? व्हाई वी आर नॉट टेकिंग इट अंडर द कैटेगरी ऑफ कांस्टेंट पॉलीनोमियल? द रीजन इज सम ऑफ द स्टूडेंट दे आर defining the degree of the zero polynomial in the same way as they used to define degree of the constant polynomial, like 0 into x raised to power 0. ऐसा करने के बाद वो कहते हैं कि इस polynomial की degree जो है वो 0 हो गई. जबकि जब हमने polynomial की definition करी, but I told you, in the definition of the polynomial, I told you that जिस coefficient से हमें degree define करनी होती है किसी polynomial की, जिस variable से, जिस term से हम degree define करते हैं, उसका कोफिशियंट नॉन जीरो होना चाहिए. यहाँ पे तो कोफिशियंट जीरो आ गया, तो इसका मतलब जो रूल हमने कांस्टेंट पॉलीनोमियल की डिग्री को डिफाइन करने के लिए यूज किया, वी कांट यूज दैट रूल इन केस ऑफ द जीरो पॉलीनोमियल. सो दैट्स व्हाई वी यूज टू से दैट डिग्री ऑफ द जीरो पॉलीनोमियल इज नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड. देन वी डिड द टाइप्स ऑफ द पॉलीनोमियल्स ऑन द बेसिस ऑफ डिग्री. दैट इज आवर That is very essential. That is the part of the chapter. कि आपको पता होना चाहिए that on the basis of degree, how we classify the polynomial. If the degree is 1, that is called linear. If the degree is 2, quadratic. Degree is 3, cubic. 4 degree को हम क्या देते हैं? Y quadratic.
लीनियर की जनरल फॉर्म होती है ए एक्स प्लस बी, क्वाड्रेटिक की जनरल फॉर्म होती है ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, वेयर ए नॉट इक्वल टू जीरो, ए नॉट इक्वल टू जीरो। क्यूबिक की जनरल फॉर्म हमने की थी ए एक्स क्यूब प्लस बी एक्स स्क्वायर प्लस सी एक्स प्लस डी, वेयर ए नॉट इक्वल टू जीरो। और बाय क्वाड्रेटिक में पावर फोर, दीज आर द टाइप्स ऑफ द पॉलिनोमियल्स ऑन द बेसिस ऑफ द डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल। डिग्री के बेस पे हमने ये जो है वो पॉलिनोमियल्स की टाइप की। अब उसके बाद जो सारा चैप्टर जिस एक कॉन्सेप्ट और जिस एक वर्ड के अराउंड स्क्रोल करता है, घूमता है, दैट इज कॉल्ड जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल। पूरे चैप्टर में हमने पॉलिनोमियल की जीरोस को डिस्कस किया। In standard 9th, we have learned that what is the meaning of the zero of the polynomial. Suppose we are having a polynomial Px. When we say that k is its zero, if when we put k in the polynomial and the answer comes out to be zero, that is called zero of the polynomial. Agar main x ki jagah pe k put kar dun aur polynomial ka answer zero ban jaye, then we say that k is the zero of the polynomial. Tab hum kehte hain कि के जो है वो इस पॉलिनोमियल का जीरो है, राइट? देन वी स्टार्ट विद द रिलेशनशिप बिटवीन जीरोस एंड कोफिशिएंट्स ऑफ यू कैन से अ पॉलिनोमियल। दिस इज जो अभी मैं रिलेशनशिप बिटवीन जीरोस एंड कोफिशिएंट आपके सामने डिस्कस करूंगी। अब इसको वेरीफाई करने वाला तो क्वेश्चन जो है पता नहीं किस फॉर्म में पूछा जाएगा, ज्यादातर वो मतलब मुझे वो लगता है कि वो निग्लेक्टेड ही हो गया। जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल पे बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो इस तरह के कि प्रोडक्ट ऑफ टू जीरो इज गिवन, फाइंड द सम, वन जीरो इज रेसिप्रोकल ऑफ अदर, लाइक दैट। वी विल डिस्कस देम लेटर ऑन। लेट अस डिस्कस व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन जीरोज एंड कोएफिशिएंट्स। आई वुड लाइक टू स्टार्ट विद अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। दिस इज ए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अच्छा, एक चीज और इसको भी करने से पहले हम सबसे पहले रिलेशन करने से पहले ज्योमेट्रिकल सिग्निफिकेंस करेंगे, देखना ध्यान से। जैसे कि हमने देखा कि ये जो ए एक्स प्लस बी है लीनियर पॉलिनोमियल, लीनियर पॉलिनोमियल इसका ग्राफ स्ट्रेट लाइन होगा, ठीक है? वी डिड इट इन नाइन्थ स्टैंडर्ड ऑल्सो कि इसका ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन होगा। बट इज द ज्योमेट्रिकल सिग्निफिकेंस ऑफ द जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल। ज्योमेट्रिकली किसी पॉलिनोमियल की जीरो क्या रिप्रेजेंट करती है? ज्योमेट्रिकली दे रिप्रेजेंट जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल। आप उससे बात कर लो, मैं बाद में पढ़ा लूंगी। यू आर इंटरेक्टिंग विद हिम, बिहेव योर सेल्फ। सो ज्योमेट्रिकल मीनिंग ऑफ द जीरो इज दैट जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल इज द एक्स कोऑर्डिनेट ऑफ द पॉइंट वेयर द ग्राफ ऑफ द पॉलिनोमियल मीट्स एक्स एक्सिस। मान लो इस पॉलिनोमियल का ग्राफ एक्स एक्सिस को 2 0 पॉइंट पे मीट कर रहा है, देन व्हाट विल बी द आंसर फॉर द जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल? एक्स कोऑर्डिनेट, दैट इज 2। व्हाट इज द ज्योमेट्रिकल सिग्निफिकेंस ऑफ द जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल? जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल इज द पॉइंट वेयर द ग्राफ ऑफ द पॉलिनोमियल मीट्स एक्स एक्सिस। जहां पे पॉलिनोमियल का ग्राफ एक्स एक्सिस को मीट करता है, उस पॉइंट को का जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है उसको हम बोलते हैं जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल। एक्स कोऑर्डिनेट ऑफ द पॉइंट इज कॉल्ड जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल। अब जब हम बात करते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, अच्छा अगर ये पॉलिनोमियल, प्लीज बेटे, अगर ये पॉलिनोमियल इन टर्म्स ऑफ वाई हो, suppose instead of taking it to be x I am taking in terms of y, then kya hoga? y coordinate of the point where the graph of the polynomial meets y axis, not the x axis, the things will get reversed if the polynomial is in variable y. Please do remember this change sometimes to make the to create confusion in the paper, that this kind of question is there, that the polynomial is in terms of y and you have to tell that what is the what will be its zero according to the symmetrical significance. Zero of this polynomial
will be the y coordinate of the point where the graph of this polynomial is meeting y axis. क्या किया? एक्सिस तो एक्स एक्सिस रहेगा, एक्सिस वही रहेंगी, पर जब आपको पता होना चाहिए, जब आपने नाइन्थ में एक्स की फॉर्म वाला ग्राफ ड्रॉ किया था वो वाई एक्सिस के पैरेलल आ जाता था, ठीक है ना, वाई एक्सिस के पैरेलल विल नेवर मीट वाई एक्सिस, और जब हमने वाई एक्सिस के वाला ग्राफ ड्रॉ किया था वो एक्स एक्सिस के पैरेलल आ जाता था, इट नेवर मीट एक्स एक्सिस लाइक दैट, ठीक है। चलिए अब जो सेकंड हमारे पास है क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल ax, अब ax plus ax square plus bx plus c equal to zero। अब एक चीज यहां से हम एक कंक्लूजन करेंगे, इसका ग्राफ होता है पैराबोला। आपने कुछ सैंपल पेपर्स इफ यू हैव प्रैक्टिस यू माइट हैव सीन देयर आर सो मेनी केस स्टडीज व्हिच आर बेस्ड ऑन द पैराबोला शेप, है ना, तो वी विल आल्सो डू इट, जस्ट इट इज अ मैटर ऑफ वन डे। पैराबोला इज अ ग्राफ, अब पैराबोला अपवर्ड भी हो सकता है, दिस इज द फॉर्म ऑफ द पैराबोला एंड इट कैन बी इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन। इफ दिस ए व्हिच इज द कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, इफ ए इज ग्रेटर देन जीरो दैट मींस पॉजिटिव, देन द पैराबोलास पोजीशन विल बी अपवर्ड डायरेक्शन, एंड इफ दिस ए इट इज लेस देन जीरो देन द पैराबोलास कंडीशन विल बी डाउनवर्ड डायरेक्शन। अभी मैं आपको बताती हूँ कि मान लो मैंने ये वाला ये इक्वेशन ली 2x² + 3x + 4 y is equal to this, fx is equal to this, क्या लो आप। अब इसमें क्या होता है कि आप x की वैल्यू पुट करोगे, जो आंसर्स आएंगे आप उनको प्लॉट करोगे, प्लॉट करते करते आप देखोगे कि ग्राफ जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। आप देखो बुक में दिया हुआ है, वेयर देयर यू कैन सी द बेटर पिक्चर ऑफ दिस, x की वैल्यू पुट करते हुए इसको हमने y मान लिया, पूरे इक्वेशन को जो आंसर आया वो वाई की वैल्यू आई, और उन पॉइंट्स से एक्चुअली हमें पॉइंट्स चाहिए, उन पॉइंट्स को जब हम प्लॉट करेंगे इफ दिस कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर इज पॉजिटिव देन दैट विल बी अपवर्ड पैराबोला, एंड इफ द कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर इज नेगेटिव दैट विल बी डाउनवर्ड पैराबोला, ठीक है, अपवर्ड पैराबोला एंड देन डाउनवर्ड पैराबोला, इज इट ओके। अब एक चीज और, ये जो ग्राफ होता है क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल का, इसमें जो पैराबोला है इट कैन हो सकता है कि ये एक्स एक्सिस को मीट ही ना करे, एंड इट मे पॉसिबल दैट इट मीट एक्स एक्सिस एग्जैक्टली एट टू पॉइंट्स, एंड इट मे हैव इट मे कैन बी पॉसिबल दैट इट मीट्स एक्स एक्सिस एग्जैक्टली एट वन। तो हमारा नंबर ऑफ जीरोस उस हिसाब से होगा जिस हिसाब से वो एक्स एक्सिस को मीट कर रहा है, अगर वन पॉइंट पे मीट कर रहा है देन वन जीरो, उसी पॉइंट पे मीट नहीं कर रहा देन नो जीरोस, एंड इफ इट इज मीटिंग एग्जैक्टली एट टू पॉइंट्स देन देयर विल बी एग्जैक्टली टू जीरो। दैट मींस व्हाट आर यू डूइंग यू पीपल, व्हाट्स योर प्रॉब्लम, लुक एट द बोर्ड, आप वहां से उठिए, कम टू द फर्स्ट बेंच, किसी क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल की नो जीरो भी हो सकती है, वन जीरो भी हो सकती है एंड टू जीरो। अगर आप कहते हो दैट क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल हैज एग्जैक्टली टू जीरोस, तो आपका आंसर गलत होगा। अ क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल हैज एट मोस्ट टू जीरो, ज्यादा से ज्यादा दो जीरो हो सकती है, एग्जैक्टली दो नहीं, ज्यादा से ज्यादा दो, एक भी हो सकती है एट मोस्ट में, मैंने आपको बताया था प्रोबेबिलिटी में भी, मैंने एट मोस्ट लिखा हो तो हमें बैकवर्ड जाना पड़ता है, वन भी हो सकती है, नो जीरोस भी हो सकती है, बट एटमोस्ट कितनी होगी, टू, एग्जैक्टली टू नहीं, एटमोस्ट टू, देयर इज अ डिफरेंस इफ आई एम राइटिंग एग्जैक्टली और इंसटेड ऑफ एग्जैक्टली आई एम राइटिंग एटमोस्ट, राइट। सिमिलरली अगर आप क्यूबिक पॉलीनोमियल की बात करो तो उसका ग्राफ आपके पास कर्व आएगा इन एनी शेप, कर्व कैन बी इन दिस शेप, किसी भी शेप का आपके पास कर्व आ सकता है मीटिंग एक्स एक्सिस, तो जितने पॉइंट इसमें भी क्यूबिक में भी ऐसे होता है कि मैक्सिमम पॉइंट तीन उसके हो सकते हैं टच करने के, सो एट मोस्ट थ्री जीरोस अ क्यूबिक पॉलीनोमियल कैन हैव, सो अ पॉलीनोमियल ऑफ डिग्री एन कैन हैव एट मोस्ट एन जीरोस, अगर किसी पॉलीनोमियल की एन डिग्री है तो उसकी ज्यादा से ज्यादा एन जीरोस हो सकती है,
this is the geometrical significance of the zeros of the polynomial. Keeping this in mind that there are so many case studies which are based on the parabola, you have to remember this, that what kind of shape you are getting for the quadratic polynomials graph. Ab hum discuss karte hain relation between zeros and coefficients. I'm starting with quadratic polynomial. मान लो इसकी दो जीरोस हैं अल्फा बीटा. हम मैक्सिमम वाले के हिसाब से जो है वो अपना रिलेशन डिस्कस करेंगे. सपोज इट इज हैविंग टू जीरोस, वी विल डिस्कस सम, देयर सम एंड देयर प्रोडक्ट इन टर्म्स ऑफ देयर कोफिशिएंट्स. क्या मेथड मैंने सिखाया था, बी और सी की फॉर्म में याद करना भी जरूरी है, क्योंकि समटाइम्स क्वेश्चन जो है उसको बी और सी की फॉर्म में ही आप अटेम्प्ट कर पाओगे. एनसीईआरटी एग्जाम्पल में दो तीन क्वेश्चंस है, बट अगर हम इसको याद करने का तरीका देखें तो बहुत आसान है कि डिनोमिनेटर में मैक्सिमम पावर का कोफिशिएंट, मैक्सिमम पावर क्या है, एक्स स्क्वायर, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर. बट अबाउट न्यूमिरेटर्स, एक पावर कम कर दो, इफ इट इज एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट, एक कम होके क्या बन जाएगा, एक्स का कोफिशिएंट, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, x आ गया, x square आया, बचा कौन, उससे लोअर कौन है, कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट टर्म. एंड वी ऑलवेज स्टार्ट विद नेगेटिव साइन. इफ यू आर एबल टू फाइंडिंग b, a, b, c, a इज एसोसिएटेड विद x square, b इज एसोसिएटेड विद x एंड c इज सिंगल कॉन्स्टेंट, देन यू कैन रिमेंबर इट इन दिस वे ऑल्सो, माइनस b ओवर a एंड देन this is the relation between zeros and coefficient of the quadratic polynomial. Ab ek cheez humne aur ki thi, if s is the sum of the zeros and p is the product of zeros of a quadratic polynomial, how you can design, how you can write quadratic polynomial with the help of this s and p. is s and p ki help se aap quadratic polynomial kaise bana sakte ho, kya formula tha, x square minus sx plus p. It depends upon if he is saying write a polynomial, then you will write like this. If he is saying a polynomial whose sum of zero is s and product of zero is p, then you have to take k outside. But this k signifies that ki agar main koi polynomial likh rahi hu jiska sum of zeros 2 hai, product of zeros 3 hai, sum of zeros 2 and product of zeros 3, तो ऐसी बहुत सारी पॉलिनोमियल्स होंगी कि आप मल्टीप्लाई करते जाओ, 2 को मल्टीप्लाई करोगे सेम जीरोस इट विल बी हैविंग, 3 को मल्टीप्लाई सेम जीरोस इट विल बी हैविंग, कोई भी कांस्टेंट आप बाहर पॉजिटिव कांस्टेंट मल्टीप्लाई कर दो, द सेम पॉलिनोमियल यू विल बी हैविंग. सो अ पॉलिनोमियल, दो अगर स्पेशल कोई जीरोस दी हुई है उससे रिलेटेड इनफाइनाइटली मेनी पॉलिनोमियल्स वी कैन हैव. ठीक है, ये बात भी याद रखनी है आपने. सो देन वी हैव डन द रिलेशन बिटवीन द कोफिशिएंट्स एंड जीरोस ऑफ क्यूबिक पॉलीनोमियल. ए एक्स क्यूब, बी एक्स स्क्वायर, सी एक्स प्लस थ्री. दिस टाइम वी आर टेकिंग अल्फा बीटा गामा एज द जीरो. सो वी आर हैविंग सम ऑफ जीरोस, sum of product of zeros taking 2 at time and then product of zeros, sum of zeros, sum of product of zeros taking 2 at a time and then product of zeros. Kya formula hai, niche sabke coefficient of maximum power, x cube, coefficient of x cube, coefficient of x cube. Aur jo numerator hai usme kya karenge, hum a ke power ko ghatate jayenge, x cube hai तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, कोफिशिएंट ऑफ एक्स कांस्टेंट, एंड साइन कैसे डिसाइड होते हैं, माइनस प्लस एंड देन माइनस. सो अगर हम इसको एस बोल दें, इसको एस पी बोल दें और इसको पी बोल दें, प्रोडक्ट बोल दें, तो देन हाउ टू राइट ए पॉलिनोमियल हैविंग एस एज सम ऑफ जीरोस, एस पी एज सम ऑफ प्रोडक्ट ऑफ जीरोस एंड पी एज प्रोडक्ट ऑफ जीरो. The polynomial will be k into x square minus sx, or sorry x cube
minus sx square plus spx and minus साइंस ऑल्टर करते जाने, पहले क्यूबिक पार एस आ गया माइनस साइन एक्स स्क्वायर प्लस साइन एस पी एक्स, एक्स की पावर कम करते जाओ और लास्ट में ओनली द कॉन्स्टेंट दैट इज माइनस पी. सो दिस इज द क्यूबिक पॉलिनोमियल एंड देर आर अगर दो जीरोस दी हुई हैं, मैं तीन जीरोस, तो उससे रिलेटेड हमारे पास इनफाइनेटली मेनी पॉलिनोमियल्स होंगे अकॉर्डिंग टू दिस के. चलिए ये थे हमारे चैप्टर के कॉन्सेप्ट. लेट अस डू सम क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दीस कॉन्सेप्ट. एक हमारा डिवीजन एल्गोरिथम की एक्सरसाइज है, दिस बीन डिलीटेड. डिवीजन एल्गोरिथम हमारी थर्ड एक्सरसाइज डिलीट हो चुकी है. डिवीजन एल्गोरिथम पे बेस कोई क्वेश्चन नहीं आपको आएगा, राइट? चलिए लेट अस डू सम क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दीस कॉन्सेप्ट्स. इफ 2 इज द जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल, 2 इज zero of the polynomial, for px is equal to 4x square plus 5x minus a, plus 2x minus 5a. Then find a. हाँ जी दिलप्रीत, कैसे करेंगे? 2 is given zero of this polynomial, find the value of a. सोने से काम नहीं बनेगा, बेंच पे हेड डाउन करने से आप पास नहीं हो जाओगे. हाँ पढ़ाई के टाइम पे शिद्दत होता है. अभी ब्रेक आने दो, सबसे ऊंची आवाज तेरी है. दिलप्रीत यू टेल, सॉरी सिमरप्रीत यू टेल. कोफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर, पता नहीं जीरो में कोफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर कहां से आ गया. केशव रिखी, देखो नाइन्थ का क्वेश्चन है, अल्फा बीटा आ रहे हैं बीच में. प्रीति पुटिंग द वैल्यू ऑफ एक्स लाइक टू, बिकॉज टू इज द जीरो, put x is equal to 2, the answer must be equal to 0. What is the meaning of 0 of the polynomial? That when we put that 0 in the polynomial, the answer will be 0. हाँ जी रेकेश भूल गया, नाइन्थ का क्वेश्चन है ये. इनडायरेक्टली अगर हम देखें कि अगर हम x को 2 पुट करें तो आंसर जो है वो 0 हो जाएगा. दिस इज द मीनिंग ऑफ 0 ऑफ पॉलिनोमियल. सो दिस इज 16 plus 4 minus 5a equal to 0, 20 minus 5a equal to 0, a is equal to 4. Next question. If alpha beta are the zeros of the polynomial, if alpha beta are the zeros of the polynomial, x square minus p into x plus 1 plus c equal to 0. Alpha beta are the zeros of this polynomial such that alpha plus 1 into beta plus 1 is equal to 0. Alpha plus 1 into beta plus 1 is equal to 0, then find the value of C. देखो बेटे, जब भी कभी ऐसे क्वेश्चंस हो जिसमें आपको किसी अननोन की वैल्यू फाइंड करनी है और आपके पास जो रिलेशन है वो जीरोस के बीच में दिया हो, जैसे कि यहाँ पे जीरोस के बीच में रिलेशन है, कोई मतलब इक्वेशन दी हुई है जीरोस की फॉर्म में, तब आपने सम एंड प्रोडक्ट सबसे पहले निकाल लेना है, विच इज गोइंग टू हेल्प यू. अगर मैं सम ऑफ जीरोस देखूं, नीचे कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, ऊपर कोफिशिएंट ऑफ, अच्छा देखो ये भी प्रॉब्लम है कि ये जो पॉलिनोमियल भी है, ये जो पॉलिनोमियल भी है इसमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा एक्स को अकेला करने के लिए, ठीक है ना. पहले हम इसको सॉल्व करते हैं. दिस इज एक्स स्क्वायर minus px minus p plus c. This is x square minus px minus common ले लो p minus.
ये पॉलिनोमियल बन गई जिसमें हमें एक्स का कोफिशिएंट अकेला दिखना शुरू हो गया। कुछ बच्चे एक्स का कोफिशिएंट यहीं से ले लेते हैं, नहीं आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। सम ऑफ जीरोस, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर नीचे, कोफिशिएंट ऑफ एक्स ऊपर माइनस फॉर्मूले का, सो दिस कम्स आउट टू बी पी। एंड इफ वी सी प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, दिस इज सी माइनस पी। सो अगर हम प्रोडक्ट ऑफ जीरोस की बात करें तो दिस इज सी माइनस पी। अब जो आपके पास रिलेशन गिवन है, लेट अस टेक अप दैट रिलेशन, दिस इज अल्फा प्लस वन इंटू बीटा प्लस वन इज इक्वल टू जीरो। इस रिलेशन को हम यूज करेंगे, क्या होता है अल्फा बीटा प्लस अल्फा प्लस बीटा, मल्टीप्लाई कर रही हूँ, ब्रैकेट खोल रही हूँ, आपको आते हैं फर्स्ट ब्रैकेट का फर्स्ट नंबर सेकेंड ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई, एंड फर्स्ट ब्रैकेट का सेकेंड नंबर सेकेंड ब्रैकेट के साथ। सो यू कैन हैव, नाउ सी यहाँ पे अल्फा बीटा एंड अल्फा प्लस बीटा की आप जो वैल्यू है उसको पुट कर दो, अल्फा बीटा इज सी माइनस पी, अल्फा प्लस बीटा इज पी, दीज गेट कैंसिल्ड, सी कम्स आउट टू बी माइनस वन। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ सी विद द गिवन रिलेशन ऑफ द जीरोस। नेक्स्ट, इफ अल्फा बीटा आर द जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल, अल्फा बीटा आर द जीरोस ऑफ द पॉलिनोमियल, पी एक्स इज इक्वल टू ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी। अल्फा बीटाज आर जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल पी एक्स इज इक्वल टू ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, देन इवैल्यूएट अल्फा स्क्वायर बीटा प्लस अल्फा बीटा स्क्वायर। फिर से वही बात कि एक्सप्रेशन में कुछ और है, हमें इस एक्सप्रेशन से मतलब नहीं है, हम सम ऑफ जीरोज एंड प्रोडक्ट ऑफ जीरोज निकालते हैं। देखो, सम ऑफ जीरोज माइनस पी ओवर ए एंड प्रोडक्ट ऑफ जीरोज इज सी ओवर ए। अब जो एक्सप्रेशन है उसमें हमें अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा को देखने की कोशिश करनी है। देखिए जरा कैसे, वी आर हैविंग अल्फा स्क्वायर बीटा प्लस अल्फा बीटा स्क्वायर, दोनों में से अल्फा बीटा क्या आ गया कॉमन, फर्स्ट ब्रैकेट में अल्फा स्क्वायर में से अल्फा गया तो अल्फा बचा, बीटा और बाहर चला गया, अल्फा इज अल्फा प्लस बीटा, वैल्यूज पुट कर दो, दिस इज सी ओवर ए माइनस बी ओवर ए माइनस बी सी ओवर ए स्क्वायर इज द आंसर। फॉर्म अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, बुक का क्वेश्चन, फॉर्म अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हुज सम ऑफ जीरो इज माइनस वन बाय फोर, प्रोडक्ट ऑफ जीरो इज वन बाय फोर। सम ऑफ जीरोस एंड प्रोडक्ट ऑफ जीरोस हमें दिया हुआ है और हमें इससे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जो है वो बनानी है। तो आपको वहां पे लिखा हुआ है मेक फॉर्म अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, मींस एक ही बनानी है, तो अगर आप आगे के नहीं भी लिखोगे तब भी चलेगा, बट अगर लिखा होता है फॉर्म क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दिस इज दिस तब आपको आगे के लगाना पड़ता है। सो वी विल बी हैविंग एक्स स्क्वायर माइनस एस एक्स प्लस पी, एस की वैल्यू माइनस वन बाय फोर इंटू एक्स एंड पी इज दिस इज आंसर। अब डिपेंड्स अपॉन कि आपके पास एमसीक्यू के ऑप्शंस कैसे हैं, फोर को मल्टीप्लाई किया, डिवाइड किया, फोर को लिया हुआ ऊपर एंड ऑल दैट, दिस इज अकॉर्डिंग टू द यू कैन से MCQs. So this is all about. So from tomorrow we'll continue with the MCQs. So be ready for that.